हेलो, नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम संतोष है और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल संतोष टेक हिंदी में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को देने वाला हूँ गो ट्रांसलेट का ऑडियो टेक्स्ट का आंसर। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे रखा हूँ, आप जाके वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको ऑडियो और टेक्स्ट मिला लेना है, क्योंकि सबका अलग अलग ऑडियो टेक्स्ट आता है। अगर मैच करता है तो आप जो है रिव्यू के लिए सेंड कर सकते हैं, हो सकता है अप्रूवल मिल जाए आपको। तो ये है मैंने अपना जो रेडी कर रखा है। मैं आपको तरीका बता देता हूँ सबको, क्योंकि सबका अलग अलग आता है। 2 मिनट 34 सेकंड का है और मिला लीजिए, मिलता है तो ठीक है, तो रिव्यू के लिए भेज सकते हैं बाद में। तो अभी मैंने किया कैसे, तो इस एप्लीकेशन पर इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा हुआ है। ऑर्डर नाम को सबसे पहले सिंपल से आपने साइन अप कर लेना है, और साइन अप करने के बाद आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। साइन अप कर लेना है और उस ऑडियो को यहाँ से डाउनलोड करना है सिंपल सा। 3 डॉट पे क्लिक कर डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे, फिर डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको फाइल में चले जाना है। तो मैं अभी दिखा देता हूँ, ये रहा मैंने डाउनलोड किया हुआ है। सिंपल पे क्लिक करना है और उसके बाद शेयरिंग पे क्लिक कर देना है। शेयरिंग पे क्लिक करने के बाद तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा गाइस, थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो यहाँ पे आएगा ये आइकन ऑप्शन, उस एप्लीकेशन ऑप्शन आ जाएगा, ऑर्डर नाम का एप्लीकेशन है। तो उस पर सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद आपका जो फाइल है वहाँ पे अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद ऑटोमेटिकली ट्रांसक्रिप्शन होना चालू हो जाएगा। तो मेरा अपलोडिंग होना चालू हो चुका है, तो मेरा ऑलरेडी हो चुका है। तो इसके बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको करना क्या है, इसको ऐसे ही रहना, इसको क्या करना है, ये 3 डॉट पे दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है दोस्तों। एक्सपोर्ट क्लिक करने के बाद आपको टैक्स पे यहाँ पे क्लिक कर देना है एंड कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म क्लिक के बाद आपको जो है वो टैक्स कॉपी हो जाएगा। कॉपी होने के बाद आपको करना क्या है, स्लिप दोस्तों थोड़ी गलती होगी, माफ़ी चाहता हूँ। इस पर क्लिक कर देना है, एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है, टैक्स पे क्लिक कर देना है। इसके बाद एक्सपोर्टिंग करना है, थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद कॉपी टू स्लिप बोर्ड ऐसा ऑप्शन आएगा, देन इस पर क्लिक कर देना है, तो आपका कॉपी हो जाएगा। अब इसके बाद आपको करना क्या है, तो फाइनली जो कि आपको गूगल कीप का भी डाउनलोड लिंक दे दूंगा मैं, दोनों एप्लीकेशन का। तो अभी आपको करना क्या है, सिंपल से मैं बता देता हूँ। आपको ये अननोन वाला जो दिख रहा है, ऐसे टैक्स आपको मिलेंगे, इसको कट कर देना है। ये पूरा कट करने के बाद जितना अननोन है, अननोन सेकंड का ऑप्शन आएगा, इसको कट करना होगा आपको। कट करने के बाद आपको एक बार ऑडियो को मैच कर लेना है। मैच करने के बाद और यहाँ पे एक लिंक भी आएगा, तो उसको भी कट कर देना है। ये दिखा देता हूँ मैं, यूँ करके सेलेक्ट करके कट कर देना है बराबर। उसके बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। जब आपको ये हो जाएगा तो इसको पूरा यहाँ से लेना है। दोस्तों पहले ध्यान रखना, ये जो अननोन आता है इसको कट कर लेना है। 2 मिनट वीडियो पहुँच के मैं कट कर दिखा देता हूँ। दोस्तों कट करने के बाद कुछ करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे रखना है। एक बार ऑडियो को मिला लेना पहले, उसके बाद इसको पूरा सेलेक्ट कर लेना है, कॉपी कर लेना है। कॉपी हो जाने के बाद कॉपी पे क्लिक कर देना है एंड गाइस इसके बाद आपको आपके जो क्या कहते हैं वेबसाइट पे, उस वेबसाइट पे आप आ जाना है। वेबसाइट आने के बाद दोस्तों थोड़ा टाइम ले रहा है, तो फाइनली हमारा वेबसाइट ओपन हो चुका है। तो आपको सिंपल से कुछ करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपको पता ही होगा, इस पर क्लिक करके पेस्ट करने का ऑप्शन आएगा गाइस, तो इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको ऐसा है ऑप्शन, टैक्स ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। तो उसके बाद आप चाहें तो यहाँ से भी कर सकते हैं, जो भी करना है आपको, एडिट। तो अभी मैं कुछ नहीं करूँगा। इसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट रिव्यू के लिए भेज देना है इसको। तो फाइनली रिव्यूइंग प्रोसेसिंग वन टेक तो 60 days, what you thought you will sharing your job offer तो will take you 30 days। दोस्तों आपको क्या बोल रहा है ये, दोस्तों ये बोल रहा है अगर आप इसमें आपको 60 दिन लगेगा, लेकिन अगर आप इसको शेयर करते हैं तो 30 दिन, लेकिन इसमें आपको 48 दिन का प्रो मिल जाएगा। तो फाइनली दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।